बच्चों, आज हम देखेंगे आपके लिए जो प्लम्बर का एग्ज़ाम हुआ था क्लास 10th का 2025 में, उसका आज हम कंप्लीट पेपर सोल्यूशन देखेंगे। मैं पहले अपने बच्चों को दिखा देता हूं कि मैंने सोल्यूशन कर लिया है आपका आरबीसी 2025 क्लास 10th प्लम्बर कंप्लीट पेपर सोल्यूशन देखेंगे हम इस वीडियो में। तो बच्चों, इससे पहले मैंने क्या 2024 में जो एग्ज़ाम हुआ था प्लम्बर का, और 2024 का सप्लीमेंट्री एग्ज़ाम हुआ था प्लम्बर का, 2023, 22, 21 जितने पेपर हुए हैं आज तक के, मैंने आपके कंप्लीट सोल्यूशन करवाए हुए हैं आपके अपने चैनल पलक क्लासेस पे। आपको यूट्यूब पलक क्लासेस में आप वीडियो देख ही रहे हो, उसे प्लेलिस्ट पे जाना है आपको। प्लेलिस्ट में आपको प्लम्बर वाला जो आपका सब्जेक्ट है उसको सर्च करना है, और लास्ट ईयर के पेपर सोल्यूशन आपको सभी को देखने हैं। बच्चों, जितने लास्ट ईयर जितने पेपर सोल्यूशन देखेंगे वही क्वेश्चन आपके रिपीट होंगे, ये मेरा वादा है। ठीक है मेरे बच्चों, हम बिना कुछ देर के हम स्टार्ट करते हैं। बट बच्चा, वीडियो स्टार्ट करने से पहले वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। ठीक है, हम स्टार्ट करते हैं हम पहले प्रश्न के साथ। मौखिक संचार के लिए हमें किस प्रकार के शब्दों का उपयोग करना चाहिए? तो आपके सामने ऑप्शन है प्रवर्णी, सरल, तकनीकी या शब्द जाल। तो जब भी हम बोल के किया जाने वाला संचार कहलाता है आपके मौखिक संचार। तो आप जब आप बोलते हो तो शब्द कौन से होने चाहिए? आपके सरल शब्द होने चाहिए, ताकि सामने वालों को आपकी बात समझ आए। तो आंसर होगा सरल। प्रश्न नंबर 2, इनमें से कौन सा सामान्य संचार बाधा नहीं है? नहीं पूछा है मेरे बच्चों। तो आंसर आपके देखो ऑप्शन है भाषाई बाधा, पारस्परिक बाधा, वित्तीय बाधा, संगठनात्मक बाधा। तो बच्चों, नहीं पूछा है तो नहीं आपकी क्या है? वित्तीय बाधा। प्रश्न नंबर 3, निम्न में से कौन सी प्रेरणा के प्रकार हैं? आंतरिक व बाहरी, इंटरमीडिएट, व्यापक, उपयुक्त में से कोई नहीं। बच्चों, आप सभी को पता है 2 प्रकार की प्रेरणा होती है, जो होती है आपकी आंतरिक और बाहरी प्रेरणा। ठीक है मेरे बच्चा, अब चलते हैं प्रश्न नंबर 4 पे। फाइल को पेस्ट करने के लिए निम्नलिखित में से किस शॉर्टकट की का उपयोग किया जाता है? बच्चों, पेस्ट करना है। पेस्ट यानी कि आपको वहाँ पे जो फाइल आपने कॉपी की उसको फाइल कहीं जगह पे रखना है। तो आपके ना ऑप्शन है कंट्रोल सी से होता है कॉपी, सी फॉर कॉपी, पी फॉर प्रिंट करने के लिए, वी फॉर पेस्ट करने के लिए, ठीक है, और कंट्रोल एक्स फॉर कट करने के लिए। तो आंसर पेस्ट पूछा है तो आंसर होगा कंट्रोल प्लस वी। प्रश्न नंबर 5, एक एंटीवायरस आपके डिवाइस की सुरक्षा कैसे कर सकता है? कैसे कर सकता है? ऑप्शन है यह इसे ओवर हीटिंग से बचा सकता है, ना जी ना। ये अपने प्रदर्शन को बढ़ा सकता है, ना जी ना। यह डेटा को दूषित होने से ही रोक सकता है, ये डेटा का बैकअप कर सकता है। तो एंटीवायरस का जो काम होता है वो होता है आपके डेटा को दूषित होने से रोक सकता है। प्रश्न नंबर चलते हैं अगले पे। प्रश्न नंबर 6, सुरक्षित ऑनलाइन धनराशि लेन देन सुनिश्चित करने के लिए आपको क्या करना चाहिए? कंप्यूटर को लॉक करें, क्रेडिट कार्ड व बैंक का विवरण केवल सुरक्षित वेबसाइटों पर दें, एंटीवायरस का उपयोग नहीं करें, पायरेटेड सॉफ्टवेयर का उपयोग करें करके। तो बच्चों, ऑनलाइन जो धनराशि सुनिश्चित करने के लिए आपको जो आपकी होती है वो बहुत ही खास होती है। तो क्रेडिट कार्ड और बैंक का विवरण सिर्फ सुरक्षित साइटों पे दे। ठीक है मेरे बच्चा, तो आंसर होगा ब। प्रश्न नंबर 7, एक सफल उद्यमी के कार्य है। तो सफल उद्यमी का कार्य क्या होता है? एक निर्णय लेना, ये एक सफल उद्यमी का कार्य है। जोखिम लेना, ये भी एक सफल उद्यमी का कार्य है। व्यवसाय का प्रबंधन करना, ये भी सफल उद्यमी का है। तो मतलब तीनों सही है, तो आंसर क्या होगा? उपरोक्त में से सभी, उपरोक्त सभी, में से सभी नहीं है, उपरोक्त सभी। ठीक है बच्चा, तो आंसर होगा द। प्रश्न नंबर 8, किसी संगठन ने स्थायी विकास लक्ष्य बनाए हैं, तो वो कौन सा संगठन है? संयुक्त राष्ट्र संघ, ऑप्शन 2 राष्ट्रीय संघ, ऑप्शन 3 यूनिसेफ या विश्व स्वास्थ्य संगठन। तो किसी संगठन जो स्वास्थ्य लक्ष्य के लक्ष्य विकास के लक्ष्य बनाए हैं, वो कितने लक्ष्य हैं वो मुझे आप कमेंट में बताना। तो बनाए किसने बताया? तो संयुक्त राष्ट्र ने बनाए हैं। ठीक है मेरे बच्चा, यानी कि यूनाइटेड नेशन। प्रश्न नंबर 9, किसी नट में अंदरूनी चूड़ी काटने के लिए कौन सी कटिंग टूल का उपयोग होगा? डाई का, स्केपर का, हस्त टेप का या छेनी का? तो बच्चों, जो आपकी अंदरूनी
काटने के लिए हम करते हैं आपके हस्त टेप यानी कि हैंड टेप का यूज़ करते हैं। ठीक है मेरे बच्चा, प्रश्न नंबर 10 पे चलते हैं। पाइप की चूड़ी काटने के लिए पाइप को कसा यानी कि पकड़ा जाता है, कैसे? रेंच द्वारा, वाइस द्वारा, कपड़े द्वारा कसकर, ये उपरोक्त में से कोई नहीं। तो बच्चों ये आपके वाइस द्वारा पकड़ा जाता है। प्रश्न नंबर 11, पाइप का दबाव परीक्षण करते समय पाइप में कितना दबाव बनाए रखा जाना चाहिए? 30 psi, 40 psi, 55 psi या 25 psi? तो जब भी आपको जब दबाव है तो आपके होगा 40 psi। प्रश्न नंबर 12, सेंसर टेप जैसे नल के फायदे हैं? रोगाणुओं के संचरण रोकने के लिए एवं कम पानी की खपत के लिए, पानी के रिसाव को रोकने के लिए, पानी को साफ करने के लिए, पानी को गर्म करने के लिए। तो ये होगा रोगाणु के संचरण को रोकने के लिए, कम पानी की खपत के लिए। तो आंसर होगा आपके अ। प्रश्न नंबर 13, ट्रैवल्स का उपयोग निम्न में से किस कार्य के लिए किया जाता है? चिनाई के लिए, दीवारों के छेद के लिए, ईंटों को काटने के लिए या पाइप को कसने के लिए? तो आंसर होगा चिनाई के लिए। प्रश्न नंबर 14, रेसिप्रोकेटिंग पंप का उपयोग किया जाता है घरेलू काम के लिए, औद्योगिक कार्य के लिए, सामूहिक कार्य के लिए, उपरोक्त में से कोई नहीं। तो रेसिप्रोकेटिंग पंप का उपयोग करते हैं हम औद्योगिक कार्य के लिए। प्रश्न नंबर 15, बिब कॉक को आमतौर पर किस नाम से जाना जाता है? वॉशर के नाम से, गेट वॉल्व के नाम से, नल व टोटी के नाम से, प्लास्टिक पाइप के नाम से? तो बिग कॉक हम जानते हैं नल और टोटी के नाम से जानते हैं। प्रश्न नंबर 16, आँखों की सुरक्षा के लिए कार्य करने के दौरान क्या पहना जाता है? सेफ्टी ग्लास, वेल्डिंग गॉगल्स, दस्ताने, सेफ्टी कैप, सेफ्टी बूट? तो आप सभी को पता है आँखों के लिए हम पहनते हैं सेफ्टी ग्लास, वेल्डिंग गॉगल्स। प्रश्न नंबर 17, बच्चों ये फिलिंग द ब्लैंक्स है, रिक्त स्थानों की पूर्ति करें। तो मैं शब्द बोलूँगा, आपको ध्यान से सुनना है और इसमें लिखना है। प्रश्न नंबर 17, जब प्रेषक के संदेश को अलग अलग तरीके से प्राप्त किया जाता है तब क्या होता है? तब होता है आपकी गलत फहमी उत्पन्न होती है। क्या उत्पन्न होती है? गलत फहमी। प्रश्न नंबर 18, एक कंप्यूटर प्रणाली के दो मुख्य भाग, एक होता है आपकी सॉफ्टवेयर वाला भाग और दूसरा होता है आपकी हार्डवेयर। तो यहाँ पे आएगा सॉफ्टवेयर और यहाँ पे होगा हार्डवेयर। प्रश्न नंबर 19, एक उद्यमी अपने ग्राहक की आवश्यकता को डैश करता है। तो ग्राहकों की आवश्यकता का क्या करता है? वो विश्लेषण करता है। क्या करता है? विश्लेषण करता है। प्रश्न नंबर 20, डैश खेती वह तरीका है जहाँ किसान फसलों के उत्पादन में किसी रासायनिक कीटनाशकों को और उर्वरकों का उपयोग नहीं करता। तो वो खेती है आपकी जैविक खेती, वह तरीका है। तो यहाँ आएगा जैविक। प्रश्न नंबर 21, जिस सेल का उपयोग करते हुए दीवार में डैश बनाने के लिए क्या किया जाता है? तो हम करते हैं खांचा। दीवार में खांचा बनाने के लिए किया जाता है। तो यहाँ आएगा खांचा। प्रश्न नंबर 22, जहाँ रेत अम्लीय एसिडिक यानी कि और क्षारीय एक्लाइन होता है वहाँ डैश पंप का उपयोग में लाते हैं। तो वहाँ लाते हैं हम सेंट्रीफ्यूगल पंप उपयोग में लाए जाते हैं। दोबारा बोल रहा हूँ, सेंट्रीफ्यूगल पंप। प्रश्न नंबर 23, पाइप में पानी का दबाव डैश होने से गीली मरम्मत की जाती है। तो बच्चों दबाव कम होने पर गीली मरम्मत की जाती है, दबाव कम होने पर। प्रश्न नंबर 24, श्वसन सुरक्षा प्रणाली के लिए श्रमिकों को डैश पहनकर कार्य करना चाहिए। श्वसन,
तो यहाँ पे आएगा आपकी मास्क पहनकर कार्य करना चाहिए। तो आंसर होगा मास्क। चले मेरे बच्चा आगे। प्रश्न नंबर 25, घर के बाथरूम में फिट होने वाले कोई 3 प्लम्बिंग सामग्री उपकरणों के नाम लिखिए। तो अब चलते हैं हम आपकी आंसर बुकलेट में। घर में बाथरूम में लगाए जाने वाले 3 प्लम्बिंग उपकरणों का नाम है, पहला है आपके बाथरूम में लगता है आपके नल, दूसरा है वॉश बेसिन, तीसरा शावर। तो ये पाइप फिटिंग के वॉल्व, सिंक इत्यादि भी है इसमें आते हैं। प्रश्न नंबर आता है 26 पे मेरे बच्चा। 26 क्या कह रहा है, टैप रेंच व डाई स्टॉक का कार्य समझाइए। समझा देते हैं क्या दिक्कत है। तो देखो, टैप रेंच और डाई स्टॉक का कार्य बताइए। तो टैप रेंच होती है आपके, इसका उपयोग नट या पाइप में आंतरिक धागा काटने के लिए किया जाता है, और डाई स्टॉक इसका उपयोग पाइप में बाहरी हिस्सा या धागा काटने के लिए किया जाता है। प्रश्न नंबर आते हैं अब अपने 27 पे। पानी के पंप का क्या कार्य है, किन्हीं 3 प्रकार के पंपों के नाम बताएं। देखो, तो ये है पानी या वाटर पंप, जो भी लिख दो आपको दिक्कत नहीं है। यहाँ पे पानी भी लिख सकते हो। तो हम लिखेंगे वाटर पंप का कार्य पानी को एक स्थान से दूसरे स्थान तक दबाव के साथ पहुँचाना होता है। आपको पता है जब आपके घर में टंकी भरती है ऊपर छत पे, तो कभी कभी आपको मोटर चलाते हो तो हम वाटर पंप बोल देते हैं उसको। तो एक स्थान से दूसरे स्थान में पहुँचाने के लिए हम यूज़ करते हैं। इसके प्रकार है सेंट्रीफ्यूगल पंप, दूसरा है रेसिप्रोकेटिंग पंप, फिर है सबमर्सिबल पंप। आप सभी को इस पंप के बारे में पता होगा। प्रश्न नंबर 28 पे चलते हैं मेरे बच्चा। सिस्टम के कोई 3 खराबी और उसकी मरम्मत तरीके बताइए। देखो, सिस्टम की 3 खराबी देखो, पहला क्या है, लीक होना। फ्लोट वाल्व बदलें जब लीक होता है, जब पानी भरना बंद न होना, बॉल कॉक ठीक करें, फिर फ्लश ठीक से काम न करना, हैंडल या चैन बदलें। ठीक है मेरे बच्चा। प्रश्न नंबर चलते हैं 29 पे। जैविक खतरा क्या होता है, इससे कैसे बचा जा सकता है। जैविक खतरा यानी कि जैविक जोखिम के वे होते हैं जो जीवाणु, वायरस या फफूंद से फैलते हैं। निवारण क्या है इसका, सफाई बनाए रखना, दस्ताने, मास्क पहनना, संक्रमण स्रोतों से दूरी रखना। तो ये जैविक जोखिम को हम दूर कर सकते हैं। प्रश्न नंबर 30 पे चलते हैं मेरे बच्चा। प्राथमिक चिकित्सा में उपयुक्त होने वाली फर्स्ट एड किट सामग्री के नाम लिखिए। तो देखो, वो सामग्री में क्या क्या होता है, फर्स्ट एड किट होते हैं ना, जो उसमें क्या क्या रख सकते होती है, पहले होती है पट्टियाँ, एंटीसेप्टिक द्रव, कैंची होती है, कॉटन होती है, मरहम या कोई दवा होती है। तो ये वस्तु होती है आपकी फर्स्ट एड किट में। प्रश्न नंबर 31, नेलिंग किसे कहते हैं, कोई 3 प्रकार के नेल्स के नाम बताएं। तो नेलिंग का अर्थ है लकड़ी या अन्य सामग्री को जोड़ने के लिए हम कील ठोकना, क्या कहलाती है आपकी, नेलिंग कहलाती है। इसके 3 प्रकार है, कॉमन नेल, फिनिशिंग नेल, वायरल नेल। ठीक है मेरे बच्चा, वायरल नहीं है, वायर नेल। अब चलते हैं प्रश्न नंबर आपके 32 पे। एक प्लम्बिंग सिस्टम में गंध और का कारण क्या है। जब सीवरेज बेड ठीक से कार्य नहीं करता या पाइपों में रुकावट होती है, तब गैस बाहर नहीं निकल पाती और दुर्गंध उत्पन्न होती है। प्रश्न नंबर अब चलते हैं 33 पे। पाइपलाइनों के रिसाव प्रशिक्षण में धुआं परीक्षण की विधि का विस्तृत में लिखिए। देखो, ध्यान से समझना बच्चों। स्मोक टेस्टिंग एक ऐसी विधि है जिसमें पाइपलाइन में धुआं भरकर लीकेज का पता लगाया जाता है। जब कहीं लीकेज होती है तो वहाँ पे क्या पता लगाने के लिए हम क्या धुआं भरते हैं, स्मोक भरते हैं उसमें। ये मुख्य रूप से सीवरेज कहाँ पे काम हो सकती है, सीवरेज पाइपलाइन की जांच के लिए उपयोग होती है। विधि क्या है इसकी तैयारी, देखो, सबसे पहले पाइप की दोनों सिरों को बंद कर दें। सभी जॉइंट्स को कसकर चेक किया जाता है ताकि धुआं बाहर न निकले। फिर क्या है, धुआं तैयार करना। धुआं तैयार कैसे करें, धुआं बनाने के लिए स्मोक मशीन या स्मोक बॉम्ब का उपयोग किया जाता है। यह धुआं पाइप के अंदर छोड़ा जाता है। ठीक है। निरीक्षण, पाइप के मोड़ जोड़ फिटिंग के आसपास को ध्यान से देखा जाता है। जहाँ से धुआं बाहर निकलता है दिखाई दे रहा है वहाँ लीकेज हिसाब होता है।
सुधार, लीकेज वाले स्थान पर पुनः सीलिंग व सोल्डिंग रिपेयरिंग की जाती है। लाभ क्या है इसके? पाइप में पानी से भरने की आवश्यकता नहीं होती, लीकेज का पता आसानी से लगाया जा सकता है, समय और श्रम की बचत होती है। ठीक है मेरे बच्चा, इसी के अथवा में एक और प्रश्न है, वो भी हम ध्यान से देख लेते हैं। पाइपलाइनों के रिसाव परीक्षण में प्रेशर हाइड्रोलिंक परीक्षण की विधि को विस्तृत से लिखिए। देखो मेरे बच्चा, पाइपलाइन में प्रेशर हाइड्रोलिंक टेस्टिंग की विधि को विस्तार समझाइए। तो प्रेशर हाइड्रोलिंक टेस्टिंग की विधि, ये विधि पानी की पाइपलाइन वाटर सप्लाई लाइंस में लीकेज परीक्षण के लिए उपयोग की जाती है। विधि क्या है इसकी? तैयारी देखो, पाइपलाइन को पूरी तरह जोड़कर बंद किया जाता है, पाइप में धीरे धीरे पानी भरा जाता है ताकि हवा न बचे। दबाव देना, पाइप के अंदर हाइड्रोलिंक पंप के में लगभग 40 psi यानी कि क्या है P4 पाउंड प्रति वर्ग इंच का दबाव दिया जाता है। निरीक्षण, दबाव गेज पर निगरानी रखी जाती है। यदि कुछ समय भी दबाव समान बना रहे तो पाइप ठीक है, यदि दबाव घट जाए तो पाइप या जोड़ में लीकेज है। सुधार देखो, लीकेज वाले स्थान को बदलकर या सील करके दोबारा निरीक्षण किया जाता है। लाभ, ये विधि सटीक परिणाम देती है, नई पाइपलाइन के इंस्टॉलेशन से पहले इसकी सुरक्षा सुनिश्चित होती है। अब चलते हैं आपके अगले प्रश्न पर, प्रश्न नंबर 34 पे। गैर मौखिक संचार किसे कहते हैं? इसके महत्व और प्रकार समझाइए। तो देखो मेरे बच्चा, नॉन वर्बल कम्युनिकेशन परिभाषा देखो पहले से, जब हम बिना शब्दों के इशारों, भावों या मुद्राओं, भाषा के माध्यम से संदेश प्रेषित करते हैं, उसे नॉन वर्बल कम्युनिकेशन कहा जाता है। महत्व देखो इसका क्या है? वह व्यक्ति की भावनाओं, विचारों को स्पष्ट रूप से दर्शाता है, शब्दों के बिना संदेश में गहराई को समझाई जा सकती है, यह विश्वास और संबंध बनाने में सहायक होता है, शिक्षक, छात्र व ग्राहक सर्विस प्रदाता के बीच संचार को प्रभावी बनाता है। प्रकार देखो इसके, शारीरिक भाषा, बॉडी लैंग्वेज देखो, हाथों, चेहरों व शरीर की मुद्राएं, नेत्र संपर्क, आई कांटेक्ट, भरोसा और ईमानदारी दर्शाता है, चेहरे के भाव, फेशियल एक्सप्रेशन यानी कि खुशी, दुख, गुस्सा आदि व्यक्त करते हैं, संकेत यानी गेस्चर, हाथों से जैसे आप बाय बाय करते हो, सर से हाँ का संकेत देते हो, सर हिला के, मुद्रा यानी पोस्चर शरीर का ढंग और आत्मविश्वास को दर्शाता है। अगर आप सही सीधी मुद्रा में खड़े हो तो वो आपको क्या दर्शाएगा? आपके अंदर का आत्मविश्वास को दर्शाएगा। अब चलते हैं बच्चा आगे। दृश्य संचार को विस्तृत समझाइए। दृश्य संचार जो देख के समझ आए आपको संचार, जैसे साइन बोर्ड हो गए, उनको हम दृश्य संचार की श्रेणी में आते हैं, जैसे चित्रग्राफ। तो मैं आपको अब ध्यान से डिटेल से हम पढ़ेंगे। दृश्य संचार जिसे हम विजुअल कम्युनिकेशन बोलते हैं, पहले हम लिखेंगे बच्चों, ये प्रश्न आपके 2 नंबर का है, तो जैसे मैं लिखा रहा हूँ ना वैसे आपको लिखना है, ठीक है। कोई भी पॉइंट बना के लिखोगे तो आपकी 1 नंबर भी नहीं काट पाएगा, 1 क्या आधा नंबर भी नहीं काट पाएगा, हाफ मार्क्स भी नहीं काट पाएगा। तो पहले लिखो दृश्य संचार होता है क्या। देखो परिभाषा, जब किसी संदेश या जानकारी को चित्र, चार्ट, ग्राफ, प्रतीक या वीडियो के माध्यम से व्यक्त किया जाता है उसे दृश्य संचार कहा जाता है। उदाहरण के तौर पर आपके पोस्टर, चार्ट, रोड्स का साइन जैसे स्टॉप है ना, विज्ञापन, प्रेजेंटेशन, स्लाइड्स आदि। इसके लाभ क्या है? ये तुरंत ध्यान आकर्षित करता है, जटिल विषयों को आसानी से समझाया जा सकता है, शिक्षा व विज्ञापन के परीक्षण में उपयोगी है। प्रश्न नंबर अब चलते हैं 35 पे। कंप्यूटर में कीबोर्ड का उपयोग और उसके फंक्शन कीज़ को विस्तृत समझाइए। फंक्शन कीज़ कितनी होती है आपको पता है, F1 से लेकर F12 तक आपकी 12 फंक्शन कीज़ होती हैं, उसको हम डिटेल से समझेंगे। कीबोर्ड का उपयोग क्या है, पहले हम कीबोर्ड का उपयोग लिखेंगे, फिर इस क्वेश्चन को जैसे लिखा है आपको वैसे आंसर करना है। पहले कीबोर्ड पूछा है तो पहले कीबोर्ड लिखो, उसके बाद फंक्शन की लिखेंगे कीबोर्ड के अंदर, पहले फंक्शन की लिख लेते हैं फिर कीबोर्ड लिखें तो ये अच्छा लिखेगा ना। पहले कीबोर्ड परिभाषा, कीबोर्ड एक इनपुट उपकरण यानी कि इनपुट डिवाइस है। इसका उपयोग डेटा या कमांड को टाइप करने के लिए किया जाता है। मुख्य उपयोग क्या है इसका? अक्षर, संख्या, प्रतीक आदि को टाइप करने में, कमांड देने में, प्रोग्राम चलाने में, शॉर्टकट कीज़ द्वारा कार्य तेजी से करने में।
अब फंक्शन कीज लिखो। देखो बच्चों, फंक्शन कीज होती है आपके F1 से लेके F12 तक। ठीक है मेरे बच्चा, तो अब उनके कार्य लिखने हैं। F1 का यूज़ होता है, ये हेल्प के लिए होता है, यूनिवर्सल हेल्प के लिए हम इसको यूज़ करते हैं जब हम हेल्प चाहिए होती है किसी में। तो हेल्प खोलने के लिए हम F1 की को सिंगल प्रेस करते हैं। F2 का हम करते हैं फाइल का या फोल्डर का रीनेम करने के लिए हम F2 का फंक्शन कीज़ का उपयोग करते हैं। F3 को हम यूज़ करते हैं कोई फाइल को सर्च करने के लिए। F4 का एड्रेस बार खोलने या बंद करने के लिए। ऐसे ही F5 का रिफ्रेश व स्लाइड शो शुरू करने के लिए। F6 का कर्सर में एड्रेस पर ले जाने के लिए। F7 का स्पेलिंग चेक के लिए। F8 का बूट मेन्यू खोलने के लिए। F10 का मेन्यू बार सक्रिय करने के लिए। और F11 का फुल स्क्रीन मोड के लिए। और F12 का सेव एज के लिए। बच्चों हर एक सॉफ्टवेयर में अलग अलग फंक्शन कीज़ काम करती है, तो आप उसका यूज़ करना सीखें। मैंने यहाँ पे MS वर्ड का थोड़ा ज़्यादा दे रखा है। प्रश्न नंबर इसी के अथवा में एक प्रश्न और है, वो भी कंप्यूटर का ही प्रश्न है आपके। कंप्यूटर के माउस का चित्र बनाते हुए आपको माउस का चित्र बनाना, बच्चा चित्र आपको बनाना है, मैंने नहीं बनाया। इसके विभिन्न भागों के नाम लिखिए और तथा इसके उपयोग लेने तरीके समझाइए। तो भागों के नाम मैं बता देता हूँ आपको और उसका उपयोग बता दूंगा। ठीक है, तो माउस का चित्र आपको यहाँ बनाना है। माउस का भाग लेफ्ट बटन होता है और माउस में राइट बटन होता है, स्क्रॉल होता है, जैसे ये माउस ही तो है जिससे मैं आपको समझा रहा हूँ, इसका यूज़ कर रहा हूँ। व्हील होता है, ठीक है, और सेंसर होता है। मुख्य भाग व उपयोग लेफ्ट बटन का चयन सेलेक्ट क्लिक करने के लिए होता है, जबकि राइट बटन का विकल्प ऑप्शन को खोलने के लिए, जैसे ये हो गया आपका सेलेक्ट और दूसरा हो गया आपके विकल्प राइट बटन का। स्क्रॉल व्हील करने के लिए जैसे ऊपर नीचे कर रहा हूँ तो स्क्रॉल व्हील से कर रहा हूँ मैं। ठीक है, ऑप्टिकल सेंसर होता है, आप देख सकते हो उसको उठा के आपके जो ये पॉइंट्स में एक माउस में रेड लाइट जग रही होगी ना, तो वो सेंसर को पॉइंट करता है कि आप कहाँ पे इसको मूव कर रहे हो कर्सर को। ठीक है, तो बच्चों ये हमने आज कंप्लीट कर लिया पेपर सोल्यूशन। आपके जो प्लम्बिंग का एग्ज़ाम हुआ था प्लम्बर का 2025 में क्लास 10th का, इसका हमने आज कंप्लीट पेपर सोल्यूशन देगा बच्चों। अगर बच्चों ये वीडियो आपको अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना ना भूलें अपने फ्रेंड के साथ, क्योंकि आप सभी को पता है ज्ञान बांटने से ही बढ़ता है। तब तक के लिए बाय, धन्यवाद।